अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम बनाने लगे हैं पकोड़े और समोसे। तो उसके लिए ये इंग्रेडिएंट हमने ले लिए हैं। समोसा के लिए हमें चाहिए ये थोड़े से हाफ बॉयल आलू ले लेने हमने। उसके साथ हमने ये ऑनियन, साथ में कोरिएंडर और लहसुन अदरक और ये सारे हमारे मसाले हो गए। और प्याज ये हम उसमें डालेंगे पकौड़ों में। और ये हमने चटनी बना ली है इमली की। और साथ ये हमारा आटा होगा जिससे हम समोसे बनाएंगे। और हमने ये इसके लिए हमें प्याज ऐड कर देना है और थोड़ी सी ये ग्रीन चिली।